दोस्तों, यदि आपको भी अपनी वॉशिंग मशीन का पल्सेटर को साफ़ करना है तो किस तरीके से करेंगे। सबसे पहले इस तरीके से, यदि उसमें खोलने का जुगाड़ है तो सबसे पहले इसे ओपन कर लेंगे। जैसे ही हम ओपन कर लेंगे उसके बाद आप देख पा रहे हैं इसके बीच में कोई स्क्रू होगा या 8 नंबर की गोटी का बोल्ट होगा। जैसे कि इसमें स्क्रू ड्राइवर से खोलने वाला पेच है तो हमने स्क्रू ड्राइवर के माध्यम से उसे ओपन कर लिया है, जैसे कि आप वीडियो में देख पा रहे हैं। उसके बाद आप इसे बीचों बीच से पकड़ कर उठा सकते हैं और उठाने के बाद आप देखेंगे इसमें यदि गंदगी है तो उसे अच्छे तरीके से साफ़ कर दो। इसमें कोई भी किसी प्रकार की गंदगी नहीं होनी चाहिए। वीडियो अच्छी लगती हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब। धन्यवाद दोस्तों। जय